बच्चों, आज मैं तुम्हें कक्षा 7वीं की कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के बारे में बताना चाहती हूँ, जिसके कवि शिव मंगल सिंह सुमन जी हैं। जैसा कि शीर्षक से पता चलता है कि इस कविता में पक्षी के बारे में बताया गया है कि वे स्वतंत्र होकर उड़ान भरना चाहते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न गा पाएंगे। इसमें पक्षी कह रहे हैं कि हम ऊंचे आकाश में आज़ाद स्वतंत्र होकर उड़ना चाहते हैं। हम पिंजरे में बंद होकर नहीं रह पाएंगे। कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। कि जो सोने के पिंजरा बनाया हुआ है, जो जंजीरें हमारे ऊपर जकड़ी हुई है, हम उनसे टकराकर हमारे जो पुलकित पंख है वो टूट जाएंगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे। कि हम बहती हुई नदियों तालाबों का जल पीने वाले हैं, हम भूखे प्यासे मर जाएंगे। कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। कि हमें पिंजरे में बंद रहकर मैदा खाने की बजाय हम नीम का कड़वा फल खाना पसंद करेंगे। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले। कि हम सोने के पिंजरे में बंद होकर अपनी गति और उड़ान सब भूल चुके हैं। बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। अब हमारे सपनों में ही रह गया है कि तरु की फुनगी मतलब जो पेड़ की सबसे ऊपर टहनी होती है, उसके झूले झूलना हम भूल गए हैं। ऐसे थे अरमान के उड़ते नीले नभ की सीमा पाने। कि हमारे अरमान तो ऐसे थे कि हम नीले आकाश में उड़ें और उड़ान भरें। लाल किरण की चोंच खोलकर चुगते तारक अनार के दाने। और हम सूर्य रूपी लाल किरण की चोंच खोलकर तारे रूपी अनार के दाने चुगें। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी। क्षितिज का मतलब है आकाश और धरती के बीच का स्थान, उसे क्षितिज कहा जाता है। कि होती सीमाहीन क्षितिज से, कि हम एक दूसरे से आपस में दौड़ लगाते और हम या तो क्षितिज तक पहुंच जाते या हम बीच में ही नष्ट हो जाते, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। या तो हम जाकर क्षितिज में मिल जाते या हम बीच में ही हमारी मृत्यु हो जाती। नीड़ न दो चाहे टहनी का। पक्षी कहते हैं कि चाहे हमें नीड़ मतलब घर आश्रय, कि चाहे टहनियों पर हमें रहने के लिए घर मत दो। आश्रय छिन भिन कर डालो, चाहे हमारी टहनियों को तोड़ डालो, हमारे रहने का स्थान भी तुम नष्ट कर दो। लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। लेकिन हमें भगवान ने उड़ने के लिए पंख दिए हैं, तो हमारे उड़ान में तुम विघ्न मतलब बाधा न डालो।